तो सबसे पहले हम मैग्नेट कवर खोलेंगे दोस्तों। ये हमारा मैग्नेट कवर खुल चुका है। अब हम मैग्नेट खोल लेंगे दोस्तों। ये हमारा मैग्नेट खुल चुका है और पीछे का प्लेट भी खुल चुका है। देख पा रहे दोस्तों, ये हमारा पुराना टाइमिंग चेन कितना लूज हो गया है। तब हम इस प्रॉकेट का बोल्ट खोल लेंगे। 8 नंबर का दो है, दोनों इस नट खोल लिए दोस्तों। बोल्ट हमारा खुल चुका है। अब हम इस प्रॉकेट को बाहर निकालेंगे दोस्तों। ये हमारा इस प्रॉकेट बाहर आ चुका है। अब हम रोलर खोलेंगे बड़ा, उसका 10 नंबर बोल्ट है, ये खोल लेते हैं दोस्तों। ये हमारा 10 नंबर बोल्ट खुल चुका है। अब छोटा रोलर निकालेंगे दोस्तों। ये हमारा छोटा रोलर है दोस्तों। ये हमारा छोटा रोलर निकल चुका है। अब टाइमिंग चेन और बड़ा रोलर एक साथ ही निकाल देंगे दोस्तों। ये हमारा टाइमिंग चेन रोलर और पुराना टाइमिंग चेन निकल गया है दोस्तों। अब हम पुश रॉड को खोलेंगे 14 mm गोटी से। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा रॉड खुल चुका है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा टाइमिंग चेन रोलर हो गया बड़ा वाला। ये बड़ा रोलर, ये छोटा रोलर हो गया दोस्तों। ये हमारा टाइमिंग चेन हो गया हीरो का जेनमेन। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा टाइमिंग चेन हो गया। ये हमारा पुश रॉबर हो गया, पुश रॉड में लगेगा। ये हम एक तार ले लेंगे और टाइमिंग चेन इस प्रॉकेट की तरफ से डालेंगे और टाइमिंग चेन को डालेंगे क्रैंक की तरफ से। ठीक है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, इस टाइप से आपको टाइमिंग चेन डाल लेना है जैसे मैं डाल रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा टाइमिंग चेन अंदर आ चुका है, देख पा रहे हैं आप। ये हमारा कैम शाफ्ट की तरफ आ चुका है टाइमिंग चेन। अब इसमें हम स्प्रॉकेट लगाएंगे, उससे पहले रोलर लगाएंगे दोस्तों। ये बड़ा रोलर लगाएंगे हम। ये देखिए दोस्तों, इस टाइप से आपको बड़ा रोलर लगा लेना है। अब हम इसमें बोल्ट लगाएंगे 10 नंबर बड़ा रोलर का। ये देखिए दोस्तों, इस टाइप से आपको बोल्ट लगा लेना है। ये हमारा बोल्ट लग गया। अब हम छोटा रोलर लगाएंगे, टाइमिंग चेन रोलर। ये हमारा छोटा टाइमिंग चेन रोलर हो गया। ये बड़ा स्प्रॉकेट हो गया दोस्तों हमारा टाइमिंग चेन का। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा स्प्रॉकेट भी लग गया है। ठीक है दोस्तों, अब हम पुश रॉड लगा लेते हैं दोस्तों। लेकिन टाइमिंग अभी नहीं मिलाएंगे, क्योंकि अभी हम टाइमिंग मिलाए नहीं है, तो इसीलिए पुश रॉड का स्प्रिंग और रॉड बोल्ट नहीं लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, अब इसका हम ऑयल सील लगाएंगे, उसके बाद प्लेट लगाएंगे दोस्तों। ये हमारा ऑयल सील हो गया, देख पा रहे हैं दोस्तों। ये हमारा मैग्नेट ऑयल सील हो गया। ये हमारा कॉइल प्लेट हो गया दोस्तों। ये हमारा प्लेट को हम लगा लेते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमारा कॉइल प्लेट लग चुका है। अब इसको हम टाइट कर लेते हैं। इसको अच्छे से टाइट करेंगे, नहीं तो लीकेज आएगा, मोबिल गिरने लगता है यहाँ से। ठीक है, तो इसको अच्छे से हम टाइट कर लेते हैं दोस्तों। ये हमारा टाइट हो चुका है। अब हम ऑयल सील लगाएंगे दोस्तों। ये हमारा मैग्नेट ऑयल सील लग चुका है। अब सेल्फ पेनियन में हम ऑयल सील डालेंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमारा पुराना ऑयल सील हो गया। अब ये हमारा नया ऑयल सील हो गया। ठीक है दोस्तों, तो इस टाइप से इसको, ये हमारा ऑयल सील लग गया। अब हम सेल्फ पेनियन में सेल्फ चेन लगाएंगे दोस्तों। ये हमारा सेल्फ है, सेल्फ लगा लेते हैं दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, इस टाइप से आपको सेल्फ चेन और सेल्फ लगा लेना है, देख पा रहे हैं आप। ये हमारा वो सेल्फ लग गया दोस्तों और मैग्नेट भी लग चुका है। अब हम मैग्नेट कवर लगाएंगे दोस्तों और उसके बाद टाइमिंग मिलाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा टाइमिंग मिल चुका है। तो इस टाइप से आप टाइमिंग चेन चेंज कर सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों,